हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज हम बात करने जा रहे हैं एनटीपीसी यानी कि रेलवे ग्रुप सी का जो रिज़ल्ट फाइनल डिक्लेयर हुआ है उसके बारे में। और उसके बाद अब जो टाइपिंग टेस्ट होना है, तो टाइपिंग टेस्ट किस तरह से होता है और दिव्यांगों को इसमें क्या छूट मिलती है और कैसे मिलती है, उसका क्या प्रावधान है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोफार्मा फॉर एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट फॉर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो ये जो आपका टेस्ट होने वाला है, इसका पूरा नाम है CBTST यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो आप सभी जानते हैं कि इसमें जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसमें अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं तो आपको 30 वर्ड्स पर मिनट यानी कि 30 शब्द 1 मिनट में लिखने होते हैं। और अगर आप हिंदी में देना चाह रहे हैं, हिंदी टाइपिंग करना चाह रहे हैं, तो 25 वर्ड्स पर मिनट होते हैं। पर अगर आप डिसेबल्ड हैं, PWD हैं या दिव्यांग की आपकी कोई कैटेगरी है, फॉर एग्ज़ाम्पल विजुअली इम्पेयर्ड हैं या आप ऑर्थोपेडिकल हैंडीकैप्ड हैं, तो उनको इसमें किस तरह से छूट मिलती है या फिर एग्जाम्शन मिलता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो हम पॉइंट वाइज चीज़ों को पढ़ते हैं। जो एक नोटिस रेलवे ने जारी किया है उसमें क्या पॉइंट्स लिखे हुए हैं उस पर हम बात करेंगे। तो पहला पॉइंट आप देख सकते हैं, इन टर्म्स ऑफ पैरा नंबर 13.4 CEN 1/2019 यानी कि 2019 में जब ये जॉब आई थी तो उसका जो आप नोटिफिकेशन देखेंगे उसमें 13.4 जो पॉइंट मिलेगा आपको, उसमें लिखा है शॉर्ट लिस्टेड PWD कैंडिडेट्स हु आर permanently disabled due to blindness / low vision / cerebral palsy / locomotor disability with not least than 40% permanent disability। मतलब ये पॉइंट पूरा आप अगर पढ़ें तो ये कह रहा है कि अगर आप 40% से ऊपर आपका मेडिकल सर्टिफिकेट या डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना हुआ है और आप अगर लोकोमोटर डिसेबिलिटी में आते हैं या ब्लाइंडनेस दृष्टिबाधित डिसेबिलिटी में आते हैं या फिर आपका जो सर्टिफिकेट है वो सेरेबल पाल्सी वाला है, तो आप इसमें छूट प्राप्त कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट में। और वो कैसे करना है आप देखते हैं सेकेंड पॉइंट में। सेकेंड पॉइंट कह रहा है एज ऑलरेडी एडवाइज्ड इन द CBT2 रिजल्ट्स डेटेड 18/7/2022। आप जानते हैं कि 18 जुलाई 2022 को हमारा अभी फाइनल रिजल्ट आया है। तो उसमें लिखा था द लिंक फॉर अपलोडिंग ऑफ स्कैंड कॉपी टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट इशूड बाय द कॉम्पिटेंट मेडिकल बोर्ड विल बी प्रोवाइडेड इन द वेबसाइट ऑफ रेस्पेक्टिव RRBs। द लिंक विल बी अवेलेबल फ्रॉम 25 जुलाई 2022 टू 28 जुलाई 2022। यानी कि अब ये कह रहे हैं कि आपको एक लिंक प्रोवाइड किया जाएगा और उसी लिंक पर आपको एक सर्टिफिकेट अपने जो भी डॉक्टर्स हैं आपके मेडिकल बोर्ड के, जिन्होंने आपका दिव्यांग प्रमाण पत्र जहाँ से बना होगा वहाँ पर जाके आपको एक सर्टिफिकेट बनवाना है अगर आपको टाइपिंग स्किल टेस्ट में छूट चाहिए तो। और 25 जुलाई से 28 जुलाई तक इन 4 दिनों में आपको एक मौका मिलेगा, एक लिंक प्राप्त होगा जिस लिंक पे आप ऑनलाइन इस बनवाए हुए सर्टिफिकेट को अपलोड कर देंगे और आपको छूट प्राप्त हो जाएगी। और ध्यान रखें कि 28 जुलाई 2022 को यहाँ देखिए 18 आवर्स लिखा है, यानी कि शाम को 6 बजे तक ही 28 तारीख तक इसको अपलोड करने की अंतिम समय सीमा है। और ठीक है फ्रेंड्स, थर्ड पॉइंट हम पढ़ते हैं द शॉर्टलिस्टेड PWD कैंडिडेट्स हु सीक एग्जामिनेशन ऑफ CBTST यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट में जो छूट चाहिए जिन्हें, शुड अपलोड द स्कैंड कॉपी ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट। ये हम बात कर चुके हैं, उनको अपलोड करना है टाइपिंग स्किल टेस्ट इशूड बाय कॉम्पिटेंट मेडिकल बोर्ड के द्वारा बना होगा। द कैंडिडेट में व्यू द स्टेटस। अब यहाँ पे इस पॉइंट में ये कह रहा है कि जो आप अपना सर्टिफिकेट बनवा करके मेडिकल बोर्ड से जो अपलोड करेंगे 25 से 28 के बीच में, उसका स्टेटस आप एक
अगस्त 2022 को चेक कर पाएंगे। यानी 1 अगस्त 2022 को ऑन द सेम लिंक, यानी जिस लिंक से आप अपलोड करेंगे उसी लिंक के थ्रू आप ये चेक कर पाएंगे 1 अगस्त 2022 को कि आपका जो अपलोड किया हुआ सर्टिफिकेट है वो मान्य हो गया है या नहीं हुआ है। ठीक है, अगर मान्य हो गया है तो बहुत अच्छी बात है, यानी कि आपको टाइपिंग स्किल टेस्ट से छूट मिल चुकी है और आपका जो रिजल्ट बनेगा वो मेंस के आधारित मार्क्स पर ही बन जाएगा। और चौथा पॉइंट है दोज कैंडिडेट अनेबल टू अपलोड द सर्टिफिकेट, यानी जो कैंडिडेट अपलोड करने में असफल हो जाते हैं या समय सीमा में, मान लीजिए आप 28 तारीख तक शाम तक अपलोड नहीं कर पाते हैं, तो उनका लिखा है मे रिपोर्ट एट द अलॉटेड CBTST वेन्यू अलॉन्ग विद द ओरिजिनल टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जाम्शन सर्टिफिकेट फॉर सीकिंग एग्जाम्शन। यानी कि अगर आप मतलब आपके पास 2 ऑप्शन हैं, या तो आप अपना सर्टिफिकेट बनवा लीजिए और उसको ऑनलाइन अपलोड कर दीजिए 25 से 28 के बीच में, जो कि शाम को 6 बजे तक है 28 तारीख को। इस समय सीमा पर अगर आप अपलोड नहीं कर पाते, रह जाते किसी वजह से, और आपका लेट में बस बनता है ये सर्टिफिकेट, तो आप को एक वेन्यू अलॉटेड किया जाएगा। जब टाइपिंग स्किल टेस्ट जहाँ भी होगा तो उसका वेन्यू दिव्यांग लोगों को भी दिया जाएगा एडमिट कार्ड के थ्रू। तो उस वेन्यू पर जाकर, जहाँ नॉर्मल लोग जाके अपना टाइपिंग स्किल टेस्ट दे रहे होंगे, वहाँ पे जाके आप अपना ये सर्टिफिकेट जमा कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन सबमिट नहीं कर पाते हैं तो ये ऑप्शन दूसरा भी है, तो ये बहुत अच्छी बात है हमारे लिए। और आखिरी पॉइंट देख लेते हैं, द कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस द सेम टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जाम्शन सर्टिफिकेट इन ओरिजिनल ड्यूरिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फेलिंग विच देयर कैंडिडेचर विल बी समरीली रिजेक्टेड। आप ये समझ लीजिए कि जो भी आप टाइपिंग स्किल टेस्ट का जो एग्जाम्शन का सर्टिफिकेट बनवाएंगे मेडिकल बोर्ड से, या तो आप उसको ऑनलाइन अपलोड करिए, या फिर जब आपको वेन्यू मिलेगा टाइपिंग स्किल टेस्ट का, वहाँ पे जाके आप सीधा फिजिकली भी उसकी एक कॉपी सबमिट करा सकते हैं। और आखिरी पॉइंट में ये कहना चाह रहे हैं कि इस सर्टिफिकेट को आपको सुरक्षित रखना है। अगर आपका सिलेक्शन होता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो आखिरी में होता है जॉब के ज्वाइनिंग से पहले, तो उस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स अपने दिखाएंगे, है ना, जो भी एकेडमिक सर्टिफिकेट्स हैं या आधार कार्ड हैं, जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो डॉक्यूमेंट होते हैं, उनके साथ साथ आपको ये टाइपिंग स्किल टेस्ट का जो आपने एग्जाम्शन सर्टिफिकेट बनवाया है, इसकी ओरिजिनल कॉपी भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय पर दिखानी होगी। तो इसको आप संभाल कर रखें। तो यही मेन 5 पॉइंट्स थे इस नोटिफिकेशन में, जो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक 2 पेज का PDF दिया है, जिसके पहले पेज में इस नोटिस के जो अभी मैंने 5 पॉइंट आपको पढ़ के बताएं ये भी लिखे होंगे, और जो दूसरा पेज है वो प्रोफार्मा है, और वो प्रोफार्मा वही फॉर्मेट है या वही एग्जाम्शन सर्टिफिकेट है जिसको आपको भरना है। अपने डिटेल्स, नेम्स, फादर नेम्स, जो भी चीज़ें वहाँ मांगी गई वो सारी चीज़ें भर के, और उसको अपने उस पर एक फ़ोटो भी लगेगी, और उसको फिर लेकर आपको उस हॉस्पिटल में जाना है जहाँ से आपका दिव्यांग प्रमाण पत्र या मेडिकल सर्टिफिकेट या डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जो भी कहिए बना हुआ है, वहाँ पे जाना है। वहाँ पे आपका मेडिकल बोर्ड जिस भी दिन बैठता है आप पता कर लें अपने राज्य में, अपने ज़िले में, उस दिन जाएं, या जैसी भी आपकी सुविधा हो जाएं, और उसको जल्द से जल्द वहाँ पे डॉक्टर्स के 3-4 जगह सिग्नेचर कराने हैं। ठीक है, और CMO का लास्ट में सिग्नेचर भी चाहिए, चीफ मेडिकल ऑफिसर का सिग्नेचर विद उनका स्टैम्प। ये सारी चीज़ें करा के, और इस प्रोफार्मा को आप या तो अगर 25 से पहले बन जाता है, 28 से पहले, तो आप ऑनलाइन अपलोड कर सकते हैं। अगर बाई चांस नहीं बन पाता है तो आप फिजिकली फिर जाके जिस दिन टाइपिंग टेस्ट होगा आपको वेन्यू दिया जाएगा कि कहाँ पे जाके आपको सबमिट कराना है, तो वहाँ आप इसकी एक कॉपी फिजिकली जाके भी सबमिट करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक शेयर करें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ऑन कर दें, ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप वीडियो को देख सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।